हाय फ्रेंड, मैं दीपक। देख रहे होंगे आज मेरे पास है वैगन आर 2015 मॉडल। इस गाड़ी को स्टार्ट करने पर खरखराहट की आवाज़ आती है, ये यहाँ नीचे से। तो आइए चलते हैं, गाड़ी को स्टार्ट कर आवाज़ को चेक करते हैं कि आखिर ये आवाज़ कहाँ से आ रही है और कैसी आवाज़ आ रही है, तो दिखाने वाले हैं। तो आइए पहले चाबी को ऑन करते हैं हम, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है और देख रहे होंगे कि खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रही है। और इसमें एक और प्रॉब्लम है कि इसका 5 नंबर गेयर लगाने पर गेयर तो लग जाता है, गेयर लग गया, लेकिन गाड़ी आगे नहीं बढ़ती है। कितना भी एक्सीलेटर देते हैं गाड़ी आगे नहीं बढ़ती है। और बैक गेयर तो लग ही नहीं रहा है, देख रहे हो कितना भी ताकत दे रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बैक गेयर लग नहीं रहा है। और इसके साथ तो आवाज़ देख ही रहे होंगे कि कितना आवाज़ कर रही है। तो आइए इंजन के पास से दिखाते हैं। ये आवाज़ गियर बॉक्स के अंदर से समझ में आ रही है और गियर में तो कमी है ही, जैसा कि अभी दिखाया हमने बैक और 5 नंबर में। तो आइए चलते हैं, गियर बॉक्स को बाहर लेते हैं और उसके बाद फॉल्ट को दिखाते हैं कि फॉल्ट कहाँ से है, दिक्कत कहाँ से कर रहा है। तो आइए चलते हैं, पहले हम गियर बॉक्स को निकालते हैं बाहर, नीचे लेते हैं। तो अभी हमने गियर बॉक्स को बाहर ले लिया है, ये यहाँ से निकाल कर देख रहे होंगे गियर बॉक्स निकल गया है। और ये रहा हमारा गियर बॉक्स, देख रहे होंगे पूरा ऑयल से भीगा हुआ है चारों तरफ, कहीं से लीकेज भी है। लेकिन दोस्तों इसकी ना तो कोई ऑयल सील लीकेज है, ना कहीं पर फूटा है, लेकिन लीकेज है। तो आइए चलते हैं, पहले हम इसके ऊपर वाली हाउजिंग को खोलते हैं, उसके बाद देखते हैं कि क्या फॉल्ट है। तो खोलो भैया इसको। ऊपर की हाउजिंग खुल गई है और ये रहा 5 नंबर गियर। यहाँ देख रहे होंगे इसका लॉक हमने निकाल लिया है और ये नट भी खोल लिया है। ये पूरा सूखा चल रहा था, ऐसा लग रहा है कि इसमें ऑयल है ही नहीं। अब आइए फॉल्ट को दिखाते हैं कि इसका हब चेंजर सूखा चलने की वजह से कट गया है और 5 नंबर का फॉर्क भी चेंज करना पड़ेगा, वो भी कट गया है। यहाँ पर देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा प्लास्टिक का टुकड़ा भी निकला है, एकदम बुरादा कर दिया है। और ये गियर बॉक्स ख़राब होने का कारण इसका गियर ऑयल है, क्योंकि पूरा गियर ऑयल धीरे धीरे गिर गया और लास्ट में ये 100 ग्राम ऑयल ही बचा था। तो चलते हैं 5 नंबर गियर को निकालते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। अभी 5 नंबर गियर असेंबली निकाल लिए हैं और ये बैरिंग 5 नंबर गियर की है जो यहाँ पर लगती है। जो अभी प्लास्टिक का टुकड़ा आपको दिखाया था काफ़ी बुरादा टाइप, वो इसी बैरिंग का हिस्सा था। तो ये रहा हमारा 5 नंबर गियर असेंबली। इसको हम पहले साइड में रखते हैं, ये पूरा सेट नया पड़ेगा क्योंकि ये सीज हो गया है। और ये सीज किस कारण से हुआ है वो भी आपको आइए दिखाते हैं। सारी कमी की जड़ को आइए दिखाते हैं, क्योंकि ये कमी ऑयल लीकेज की वजह से हुआ है। और ऑयल कहाँ से लीकेज था ये भी आइए दिखाते हैं, क्योंकि कोई ऑयल सील ना तो लीकेज है ना फटी है। देख रहे होंगे ये राउंडिंग का बोल्ट, एक भी बोल्ट टाइट नहीं था। और ये लगभग अभी 6 महीने पहले इसका गियरबॉक्स का कहीं पर काम हुआ था, लेकिन बोल्ट एक भी टाइट नहीं हुआ है, जिससे इतना नुकसान कर दिया है। राउंडिंग का कोई भी बोल्ट टाइट नहीं था चारों तरफ का। और ये अंदर के भी बोल्ट लूज पड़े थे, 3 बोल्ट तीनों लूज पड़े थे, जिससे गियर ऑयल अंदर भी आ रहा था। और धीरे धीरे सारा ऑयल गिरा दिया, जिसकी वजह से ये इतना नुकसान हो गया है। और इसी की वजह से 5 नंबर और बैक गियर में भी दिक्कत कर रहा था, क्योंकि वो धीरे धीरे ऑयल गिरता गया और धीरे धीरे वो सीज करता गया, जिससे गियर लगने में प्रॉब्लम होने लगी। तो भैया आप लोग कभी भी ऐसी लापरवाही ना करें, जो भी काम करें बढ़िया करें, नहीं तो आपकी वजह से कभी किसी का बड़ा नुकसान हो सकता है, कस्टमर रास्ते में फंस सकता है, जंगल में फंस सकता है। तो जो भी काम करें बढ़िया करें, क्योंकि आपकी एक छोटी सी कमी बहुत बड़ा नुकसान कर सकती है। थैंक यू दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।